हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल सी स्क्वायर इन्फोटेक। तो आज हम लाए हैं आपके सामने जेब्रोनिक्स 2.0 प्लूटो 5 वॉट यूएसबी स्पीकर्स। तो ये बहुत ही छोटा सा स्पीकर है। तो चलिए आज इसका अनबॉक्सिंग करके इसका साउंड भी टेस्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग खोल लेते हैं इसको। तो ये देखिए यूएसबी पावर्ड है, 3.5 mm जैक, और ये छोटा सा स्पीकर्स है। इसको खोलते हैं। तो ये देखिए ये कार स्पीकर्स टाइप का है। तो बॉक्स में इतना ही है। तो चलिए इसको चला के देखते हैं। तो ये देखिए कनेक्ट हो गया अपना यूएसबी स्पीकर्स। तो इसका फुल साउंड देखते हैं कि कितना क्या है। तो ये देखिए इसका साउंड काफ़ी अच्छा है। नॉर्मल स्पीकर है, 350-400 रुपये में आपको मिल जाएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो। पसंद है प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।